हाय गाइस, वेलकम टू फूड टेक की बात विद अविनाश। तो यार आज हम लोग बात करने वाले हैं फूड टेक्नोलॉजी के बारे में। तो उसको स्टार्ट करने से पहले आपके लिए इजी क्वेश्चन है, हु इज नोन एज द फादर ऑफ वाइड रिवॉल्यूशन इन इंडिया। तो जल्दी से आप लोग आंसर मुझे कमेंट करके बताओ एंड आई विल फीचर द राइट आंसर इन द नेक्स्ट वीडियो। सो लेट्स स्टार्ट। नाउ हियर इज द फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज फूड टेक्नोलॉजी? Food technology is a branch of science that deals with the production processes of foods. Basically, food technology is the application of food sciences in selection, preservation, quality management, distribution of food products. Or we can say it involves all the processes, techniques in the production of the food. Food technology is developed as a discipline to systematically organize and link the various knowledge required for human activity in food handling, processing, and management part. And to cut the story short, we can say food technology applies the concepts, principles of engineering to the problems of food processing and food production. And it also studies the interrelationship, the properties of the materials, and also works upon the different advancements in the food technology and the different techniques that can be applied to food industry that are developed by some other sectors of engineering. For example, microwave is a technology developed by some other part of engineering and it is used in the ovens, such as microwave ovens. So here it comes under the food technology. Let's take the other example. We study the Newtonian and non-Newtonian fluids. It is of great importance in other sectors of engineering, such as civil or mechanical, but in the food technology it is also used. For example, if someone wants to regulate the flow of fluids or semi-fluids within the pipe in a food factory or in a food processing plant, then he must know the concepts of Newtonian and non-Newtonian fluids. And here it becomes an application of engineering in the food sector. So that's what the food technology is all about. Now, let's discuss the different components of food technology. So it has basically four different components. First one is food analysis and chemistry. The second one is food quality and its measurement. Third one is food microbiology, mycology, toxicology. And the last, that is the fourth point, is food processing and engineering. So these are the four different sectors, or you can say the four different components of food technology. So, you all must be thinking of what are the different goals of food technology. So, it has four major goals to fulfill. The first one is to enhance the shelf life of the food product. The second one is to improve the nutritional quality of the food. The third is easy storage and distribution of the food product. And the fourth and the foremost important point is to earn or to generate the revenue for the manufacturing company. These major four goals need to be fulfilled via food technology. तो गाइस चलो यार हम लोग बात करते हैं ना हिस्ट्री ऑफ फूड टेक्नोलॉजी के बारे में, क्योंकि अभी तक तो आप लोगों को समझ में आया कि फूड टेक्नोलॉजी क्या होता है और कैसे होता है, बट हमको फूड टेक्नोलॉजी के बारे में ज़्यादा जानने के लिए ये ज़्यादा पता होना जरूरी है कि आखिरकार इस हिस्ट्री कहाँ से स्टार्ट हुई। तो यार हिस्ट्री तो फूड टेक्नोलॉजी की तब से स्टार्ट हुई ना, जब से हमारी घर पे नानी और दादी लोगों ने हमको अचार, मुरब्बा, विनेगर, सिरका, लाइक हमें ये सब कुछ बना के खिलाना शुरू किया, तभी से हमारा फूड टेक्नोलॉजी स्टार्ट हो गया। नॉइंगली और अननॉइंगली उन्हें पता नहीं था कि उसके पीछे प्रोसेस क्या है, साइंटिफिक रीजंस क्या है, बट दे यूज टू डू द प्रिजर्वेशन पार्ट ऑफ द फूड एंड उनके सिस्टर्स भी ऐसा करते थे। सो तभी से हमारे घर पे फूड टेक्नोलॉजी तो स्टार्ट हुई। बट जब हम लोग बात करते हैं एक मॉडर्न अप्रोच के बारे में, तो यार जो बेसिकली दो माइलस्टोन्स आते हैं हमारे फूड टेक्नोलॉजी के हिस्ट्री में। सबसे पहला जो माइलस्टोन आता है वो 1809 में आता है। उस टाइम पर नेपोलियनिक वॉर चल रहे थे, तो बहुत सारे सोल्जर्स थे वो वॉर में जाते थे एंड उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती थी कि जो फूड कैरी करते थे वो बहुत जल्दी स्पॉइल हो जाता था एंड उनको न्यूट्रिशन लैक होती थी, क्योंकि ऑब्वियसली अगर फूड स्पॉइल हो जाएगा तो वो खाएंगे क्या, तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एक बंदा लेकर के आया, उसका नाम था निकोलस एबॉट। उन्होंने क्या करा, उन्होंने ऐसा करा कि जो भी फूड मटेरियल था उसको उन्होंने एक ग्लास जार में बंद किया और ग्लास जार में बंद करने के बाद उसे हीट किया थोड़ी देर के लिए।
जब उसको वो हीट करते थे तो फिर उसके बाद उन्होंने उसको सील कर दिया और उसको एज इट इज छोड़ दिया एंड वो सोल्जर्स को दे देते थे। इस प्रोसेस की वजह से क्या होता था कि जो सेल्फ लाइफ थी वो इंक्रीज कर जाती थी एंड यहीं से जो हमारा मॉडर्न कैनिंग फेनोमेना है वो डिराइव हुआ। सो दैट्स हाउ निकोलस हेल्प्ड अस इन डेरिवेशन ऑफ द कैनिंग प्रोसेस एंड निकोलस के ही ऑनर में हम लोग कई बार कैनिंग प्रोसेस को एपर्टाइजेशन भी बोलते हैं, ठीक है। और इसमें सबसे मजेदार बात यह है कि उस टाइम तो किसी को पता नहीं था कि जो फूड की स्पॉयलेज होती है वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से होती है या बैक्टीरिया की वजह से होती है। सो बिना ये कुछ जाने भी फूड प्रिजर्वेशन की बात है होती थी। एंड द सेकेंड माइलस्टोन जो आता है वो पता है क्या था, वो था पाश्चराइजेशन। तो बात यार 1864 की हो जाती है। फिर उस समय पर क्या हो रहा था कि जो हमारे लुईस पाश्चर साहब थे तो वो वाइन के स्पॉयलेज पे काम कर रहे थे। जब वो वाइन के स्पॉयलेज पे काम करते थे कि उसकी सेल्फ लाइफ कैसे बढ़ाई जाए एंड अदर सॉर्ट ऑफ जूसेस पे काम करते थे, मिल्क पर काम करते थे, तो उन्होंने एक चीज को बहुत ही ऑब्जर्व करा। उन्होंने देखा कि अगर मिल्क को हम लोग हीट करते हैं और फिर उसे कूल करते हैं, मतलब रैपिड हीटिंग एंड कूलिंग जो प्रोसेस है उसको अगर वो करते हैं तो उससे मिल्क का बेसिकली सेल्फ लाइफ बढ़ जाता है या उसका स्पॉयलेज डिले हो जाता है। तो इस वजह से उन्होंने क्या करा, उन्होंने पाश्चराइजेशन टेक्निक को ढूंढा। एंड वी ऑल नो दैट इन द ऑनर ऑफ आवर लुईस पाश्चर वी कॉल दिस प्रोसेस एज पाश्चराइजेशन। एंड तो बेसिकली ये दो हमारे सबसे बड़े मेजर माइलस्टोन थे इन हिस्ट्री ऑफ फूड टेक्नोलॉजी। सो नाउ अब टाइम आ गया कि हम लोग बात करते हैं डेवलपमेंट्स इन फूड टेक्नोलॉजी इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम। तो ड्यू टू दिस, मतलब फूड टेक्नोलॉजी का जो रिवॉल्यूशन हुआ पूरे वर्ल्ड में, उसकी वजह से देर आर मेजर चेंजेस हाउ वी ईट, हाउ डू द फूड इज ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम वन प्लेस टू अदर एंड द फूड सप्लाई चेन इज थॉरली रिवॉल्यूशनाइज्ड। बट जनरली देर आर द फोर मेजर स्टेप्स और यू कैन से द फोर मेजर थिंग्स दैट हैपेंड इन द development of food technology. Those four which affected our life very much are as like milk powder. जब से milk powder का production start हुआ due to the advancements in food technology, food sciences, तब से baby food का एक बहुत बड़ा issue solve हो गया कि जो babies होते हैं उनके लिए जो food milk powder होता है वो बनना start हो गया due to spray drying method. And similarly जो second सबसे बड़ा advancement था food technology के अंदर में तब वो था freeze drying. फ्रीज ड्राइंग से क्या होता था कि जो एरोमा या फिर फ्लेवर वाले कंपाउंड्स होते हैं उनको अगर हम लोग हीट ड्राइंग करते हैं तो वो एरोमा और फ्लेवर को लूज कर देते हैं, लेकिन उनको अगर हम फ्रीज ड्राइंग करते हैं तो उससे उनका एरोमा डिस्टिंक्ट रहता है। फॉर एग्जांपल ड्राइंग ऑफ कॉफी इज वन ऑफ द मेजर एग्जांपल ऑफ दिस प्रोसेस। एंड द थर्ड वन इज एसटीएसटी प्रोसेस, दैट इज हाई टेम्परेचर एंड शॉर्ट टाइम प्रोसेसेस। इसमें क्या होता है कि कोई भी जो मेरा फूड मटेरियल है उसको थोड़े टाइम के लिए हम उसको बहुत हाई टेम्परेचर पे हीट करते हैं, देन उसको क्या करते हैं उसको हम लोग कूल, उसको काफ़ी कम टाइम करते हैं। मान लो अगर हमने 121 डिग्री सेल्सियस और 150 डिग्री सेल्सियस को हीट करा फॉर अराउंड 2-3 सेकेंड्स तो ये प्रोसेस क्या हो गया, एसटीएसटी प्रोसेस हो गया। सिमिलरली ये प्रोसेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, यूएसटी इज वन ऑफ द एग्जाम्पल्स इन दिस एरिया। एंड द फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज डीकैफीनेशन ऑफ टी एंड कॉफी। हम सभी ने टी और कॉफ़ी को काफ़ी बड़ा बेवरेज बना रखा है, कोई भी घर में आता है या आई इनको चाय पीना चाहिए, तो यार उसका जो डीकैफीनेशन का प्रोसेस है जो हम लोग कैफीन लेते हैं चाय और कॉफ़ी से, ये भी एक बहुत बड़ा प्रोसेस है कि टी और कॉफ़ी को वाटर में डाला, उसको बॉयल करा विद अदर हर्ब्स एंड शुगर्स एक्सेट्रा, तो वो एक अच्छा फ्लेवर आता है, एक काफ़ी फेमस हमारा बेवरेज भी है। सो डीकैफीनेशन इज ऑल्सो वन ऑफ द मेजर एडवांसमेंट्स और डेवलपमेंट इन द सेक्टर ऑफ फूड टेक्नोलॉजी। सो अब हम लोगों को भी तो क्या क्या समझ में आ गया, हमने हिस्ट्री पढ़ ली, हमने एडवांसमेंट जान लिए कि अभी एडवांसमेंट्स क्या है, और एडवांसमेंट्स की बात करते तो अभी सबसे बड़ा एडवांसमेंट है मॉक मीट्स, वो एक बहुत बड़ा सेक्टर है एंड विल टॉक अबाउट इट इन अ सेपरेट वीडियो सो दैट कि आपको थोड़े और अच्छे इनसाइट्स मिले उसके बारे में। नाउ आई होप यू गाइज हैव अ क्लियर अंडरस्टैंडिंग अबाउट द फूड टेक्नोलॉजी एंड यू गाइज डोंट मिस इट अप विद होटल मैनेजमेंट। And so it's all for today. And you don't forget to answer the question, that is, who is known as the father of white revolution in India?
and ping the answer down in the comment section below, and I will feature the correct answer in the next video. And guys, अगर तुम्हें सच्चे food enthusiast हो, give it a like, subscribe and share, and सभी food enthusiast के बीच में इस video को फैला दो. And let me know अगली video को हम लोग किस topic पर बनाएं, and so that हमारे interactive process चलता रहे. Till the next time, it's goodbye from Avinash and the team.